बच्चों की खांसी का इलाज। बच्चों को छोटी पीपल पीसकर चटाने से बच्चों की खांसी दूर हो जाती है। अनार के छिलकों को पीसकर 1 चम्मच बच्चों को 3-4 दिन सुबह शाम दें। ये बच्चों की खांसी के लिए आसान और लाजवाब घरेलू इलाज है। और इलायची भूनकर और पीसकर 2-2 चुटकी शहद में मिलाकर बच्चों को 2 बार सुबह और शाम के वक्त दें। बच्चों की खांसी का इलाज करने के लिए थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी तवे पर भून लें। इसमें आधा चम्मच हल्दी गर्म दूध के साथ दें। इससे बच्चे की खांसी फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। खरा आधा चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 3-4 बार बच्चे को चटाने से खांसी दूर हो जाती है। 4 अदद तुलसी के पत्ते, 2 अदद स्याह मिर्च और छोटा सा अदरक का टुकड़ा या सूंड का लेकर 1 कप पानी में डालकर आग पर पकने के लिए रख दें। पानी जब 1/4 कप बाकी रह जाए तो छान कर ये काढ़ा बच्चों को पिलाएं। इसके इस्तेमाल से 3 दिन में खांसी, ज़ुकाम और सर्दी ख़त्म हो जाती है। बच्चों की खांसी का इलाज करने के लिए चुटकी भर मट्ठी और 1 चुटकी पीपल का चूरन शहद के साथ दिन में 3 बार बच्चे को चटाने से खांसी दूर हो जाती है। बच्चे की छाती पर ताराबीन का तेल सरसों के तेल में मिलाकर मलें। बच्चों की खांसी का इलाज करने के लिए थोड़ी सी फटकड़ी तवे पर भून लें। इसमें 1 चुटकी फटकड़ी शहद के साथ में 3-4 बार चटाने से बच्चे की खांसी दूर हो जाती है। आप इन आसान तरीक़ों से बच्चे की खांसी को फ़ौरन ही ख़त्म कर सकती हैं। को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें।